أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وخلق على يا أيها الذين آمنوا قووا أنفسكم وأهليكم نارا وخلد على اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وخلد على إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وخلد على يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال عليه الصلاة والتسليم وقال صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك فيه ليلة خير من ألف شهر أو كما قال عليه الصلاة والتسليم بستر غفلت سے اٹھ بستر غفلت سے اٹھ غافل خدا کے واسطے کر مہیا اٹھ کے کچھ روزے جزا کے واسطے حد بھی ہے ہر چیز کی سوئے گا حد بھی ہے ہر چیز کی آخر کہاں تک سوئے گا آج یوں سویا تو کل پھر ہاتھ مل کر روئے جاگ نہ ہو جاگ لے
जागना हो जाग ले, अफलाक के साए तले। वरना फिर सोना पड़ेगा खाक के साए तले। वरना फिर सोना पड़ेगा खाक के साए तले। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम وصدق رسوله النبي الكريم ما شاء الله اچھا اچھا دیکھیں صدر صاحب کا حکم ہے کہ میں اسی لہجے میں جو میرا ایک معروف لہجہ ہے اسی لہجے میں کچھ اشعار اور پڑھوں تشنگی پھر اس کے بعد میں بات شروع کروں تو چلیے آئیے آج یہ مکتب کا جلسہ ہے علم ایجوکیشن اور شکشن سے ریلیٹڈ یہ جلسہ ہے تو میرے اشعار علم پر میں اکثر پڑھتا ہوں دیکھیں بہت پیارے اشعار ہیں جی عطا کریں میں نے مانا میری آواز نہیں جائے گی میں نے مانا درو دیوار سے ٹکرا کے پلٹ آئے گی حضرت اس شعر پر دھیان دیں درو دیوار سے پلٹ کر چل میں نے مانا میری آواز نہیں جائے گی درو دیوار سے ٹکرا کے پلٹ آئے گی ابھی موقع ہے کرو عجیب شعر ہے ابھی موقع ابھی ابھی موقع ہے کرو ان اندھیروں کا علاج ورنہ یہ نسل اجالوں کو ترس جائے گی ورنہ یہ نسل اجالوں کو ترس جائے گی زندگی مانگو کسی سے زندگی مانگو کسی سے نہ محبت مانگو تخت مانگو نہ کوئی تاج و حکومت مانگو جھوٹی دنیا ہے یہ دنیا کی نہ شہرت مانگو صرف اللہ سے تم علم کی دولت مانگو کیوں علم مانگو تو آگے شاعر کہتا ہے علم انسان کو انسان بنا دیتا ہے علم بے مایا کو سلطان بنا دیتا ہے علم سیکھو گے تو علم سیکھو گے تو تقدیر سنور جائے زندگی ورنہ اندھیروں میں گزر جائے نعرے تکبیر علماء کرام محبت رسول عشق رسول عظمت صحابہ
जनाब हजरत मौलाना मुफ्ती हारून नदवी। इल्म जिसको नहीं मंजिल वो कहाँ है, صدق رسوله النبی الکریم। आज की इस बहुत ही पवित्र सभा, बड़ी मुकद्दस, बड़ी पाकीज़ा, बड़ी बाबरकत महफिल के सदर मोहतरम उस्तादुल असातिदा मुशफिकुम रब्बी हजरत मौलाना अब्दुल हफीज साहब, स्टेज पर जलवा अफरोज हजरत मौलाना अबुल कलाम साहब जामिई, जनाब कारी अतीउल्लाह साहब मोतीपुरा, जनाब हाफिज हसीबुल्लाह साहब बकायन, मौलाना हाफिज मोहम्मद शरीफ साहब सीका, कारी मोहम्मद फुरकान साहब फलाही, हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब कासमी, हजरत मौलाना हिदायतुल्लाह साहब कासमी, और जिनकी दावत पर, जिनके इसरार पर, जिनकी मेहनतों का नतीजा कि हम यहाँ पर आए हैं, मौलाना मुजाहिद साहब हबीबी और मुफ्ती हारून साहब, ऐसे नाज़िम मकतब हाजा हसन बिन साबित हजरत मौलाना जुनैद साहब जीनती, मुफ्ती सिबगतुल्लाह साहब कासमी और तमाम अहले बकाई, और बड़ी तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह मुजाहिद साहब, बड़ी तादाद में उलमा हुफाज और अइमा इकराम यहाँ पर मौजूद है। जाहिर बात है कि सबके नाम तो हम, अच्छा बड़ी तादाद में मौलाना ने बताया कि ख्वातीन इस्लाम हमारी माएं और बहनें भी सुन रही है, और इंशाअल्लाह अल्लाह बुलवाएगा। बोलो जोर से, कहो कौन बुलवाएगा, जोर से बोलो, नहीं मजा नहीं आया, जोर से बोलो कौन बुलवाएगा, अल्लाह। और अभी आप सुन रहे थे कि मुजाहिद हबीबी साहब से कैसे कैसे बोल, प्यारे प्यारे बोल अल्लाह बुलवा रहा था, तो बुलवाने वाली जात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है। सबसे पहले तो मैं बात यहां से शुरू करूंगा कि मेरे यारो, आज का ये जो मकतब का सालाना इजलास है, कितने साल हो गए मुना, 3 साल। जामिया, मैं जामिया अपनी जबान से कह रहा हूं कि अल्लाह इस लफ्ज को कबूल कर ले, जोर से कहो आमीन, कि आज ये मकतब है और इस मकतब का नाम है मकतब हसन बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर है। और इंशाअल्लाह जब 3 साल के अंदर, मौलाना इस बात पर जरा ध्यान दें कि 3 साल के अंदर अगर यहां से मकतब से 16 हुफ्फाज़े कुरान मुबीन अगर यहां से तैयार होते हैं, तो इंशाअल्लाह ऐसी ही मेहनतें और आप तमाम की तवज्जोहात रही, तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये छोटा सा मकतब बहुत जबरदस्त बकायन में एक इदारे की शक्ल इख्तियार करेगा। कहो इंशाअल्लाह, जोर से बोलो इंशाअल्लाह। चलो आओ, मैंने कुरान पाक की, मुजाहिद साहब मुझे उन्वान दिया गया मकतब की अहमियत, तालीम की अहमियत, अच्छा उसमें दुनियावी तालीम की भी अहमियत, दीनी तालीम की भी अहमियत, फिर जवानों को नसीहत, और फिर इस्तकबाले रमजान। अब मैं परेशान हूं कि क्या क्या बोलूं और क्या क्या न बोलूं, लेकिन अल्लाह बुलवाएगा इंशाल्लाह। कम वक्त में भी ये मुल्ला लोग वो होते हैं कि जिनको 20-20 भी खेलना नहीं, और जिनको टेस्ट भी खेलना आता है। ओ मेरे यारो, सबसे पहले आप और हम सब मिलकर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, उस खालिक का, उस मालिक का शुक्र अदा करते हैं कि उस खालिक ने, उस मालिक ने आपको और हम सबको एक अजीम शान इजलास, जिसकी निस्बत इल्म दीन पर है, जिसकी निस्बत तालीम पर है, अल्लाह ने एक ऐसे अजीम शान इजलास में आपको और मुझको जमा फरमाया। अब मैं दुआ के अल्फाज कह रहा हूं, सबने आमीन कहना। मेरे यारों, मैं इसलिए आमीन कहलवाता हूं कि नहीं मालूम अल्लाह किसकी आमीन को कबूल कर ले। मजमे में छोटे छोटे मासूम बच्चे भी है, बुजुर्ग हजरात भी है, और ऐसे जवान भी है मुजाहिद साहब,
کہ جن کی جوانی انشاءاللہ بیداب ہوگی. اس لیے سب نے آمین کہنا. میرے مولا تو آج کے ہمارے اس اجتماع کو, میرے مولا تو آج کے ہمارے اس بیٹھنے کو, میرے مولا تو آج کی ہماری اس حاضری کو بے انتہا قبول فرما. زور سے کہو آمین. یارو میں نے چار پانچ الگ الگ جگہ سے آیتیں اپنے عنوان کو مد نظر رکھتے ہوئے چار پانچ آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, لیکن بات اسی آیت سے شروع کر رہا ہوں کہ دیکھو اللہ کیا کہتا ہے. یا ایہا الذین آمنو, اللہ بڑے پیار بھرے انداز میں کہہ رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے اے ایمان والو, اللہ ایمان والے مردوں سے کہہ رہا ہے, اللہ ایمان والی عورتوں سے کہہ رہا ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ انفسکم, اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو, بچاؤ اپنے آپ کو. واہلیکم, اور اپنے گھر بار والوں کو, اپنی اولاد کو. نارا, جہنم کی آگ سے بچاؤ. اللہ کہہ رہا ہے. ابھی دیکھیے آپ, ابھی مارچ کا مہینہ شروع ہے, اگلا اپریل کا مہینہ ہوگا, پھر سخت گرمی کا مہینہ مئی کا مہینہ ہوگا. میں بات یہاں سے جان بوجھ کر شروع کر رہا ہوں. مولانا نے کہا کہ خواتین عورتیں بھی سن رہی ہیں. میں آپ کو بتا دوں, میری بہنوں سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ماں سے بڑی محبت کسی کی نہیں ہوتی, ماں سے بڑی ممتا کسی کی نہیں ہوتی. میری بہنیں جانتی ہیں کہ اگر وہ حمل سے ہے, اگر وہ پریگنٹ ہے, ان کے پیٹ میں اگر بچہ یا بچی پرورش پا رہی ہے, اور اگر بہن کو معلوم ہو جائے کہ میرا بچہ یا میری بچی مئی کے مہینے میں پیدا ہونے والی ہے, تو ایک ماں اگر وہ غریب بھی ہے تو وہ یہ تمنا کرتی ہے, اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ دیکھو جی ہم نے تو زندگی تکلیف میں گزار لیا, ہم نے تو گرمی میں گزار لیا, لیکن مئی کے مہینے میں بچہ آنے والا ہے, خدا تحفہ دینے والا ہے. وہ شوہر سے کہتی ہے کہ میرا خیال ہے کہ اے سی نہ صحیح مگر کم سے کم کولر کا تو انتظام کر لیا جائے. ایک ماں فکر کرتی ہے کہ اولاد کو گرمی سے محفوظ کیا جائے. او میری بہنوں, او میرے بھائیوں, بکائن والو, سیکا والو, کوہڑا والو, موتی پورا والو, آس پاس کے تقریباً 10-20 گاؤں کے لوگ یہاں پر جمع ہیں, میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جیسے اپنی اولاد کو دنیا کی تکلیفوں سے بچانے کی تم فکر کرتے ہو, دنیا کی گرمی سے بچانے کی فکر کرتے ہو, اللہ کہہ رہا ہے کہ اے ایمان والو اپنی اولاد کو بھی اور اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ جو جل رہی ہے. جہنم کی آگ سے بچاؤ. اور یارو سنو, یہ جو مدرسے ہیں نا, یہ جو مکتب ہے نا, یہ آپ کو بھی اور آپ کی اولاد کو بھی جہنم کی آگ سے بچانے کا کام کر رہی ہیں. یہ مکتب حسان بن ثابت, ابھی کتنے بچوں کو امامہ باندھا گیا؟ 6 بچوں کو حافظ قرآن, 6 بچے حافظ بنے ہیں. ایسے ہی 4-5 بیٹیوں کو سند دی گئی. اور میرے یارو سنو سنو, بکائن والو آپ کو لگتا ہوگا مجاہد صاحب یہ تو حافظ جی بنے ہیں, حافظ جی. اور حافظ جی یعنی کتنے والا؟ میرا ڈائلاگ ہے ہمیشہ, حافظ جی یعنی 5,000 والا. کیا بھائی حافظ جی بنے ہیں؟ ہمارے پاس حافظ جی کی کوئی اہمیت نہیں, لیکن سنو یہ جو حافظ بنے ہیں نا, ان کے ماں باپ بھی یہاں پر ہو گئے. اب وہ ماں باپ بھی سن لے اور بکائن والے بھی سن لے کہ یہ حافظ قرآن کا یہ مقام ہے کہ حشر کے میدان میں جب یہ حافظ قرآن اللہ کے دربار میں جائے گا, اور حشر کے میدان کے بارے میں ہم سب سنتے ہیں کہ ماں بھی ایک نیکی دینے کو تیار نہ ہوگی, باپ بھی ایک نیکی دینے کو تیار نہ ہوگا. حشر کے میدان میں بکائن والوں, یہ حافظ جی, حافظ جی جس کو کہتے تھے, جس کو کچھ نہیں سمجھتے تھے, حشر کے میدان میں اس کا یہ مقام ہوگا کہ اللہ کہتا ہے, اللہ کہتا ہے, نبی نے فرمایا کہ اللہ حافظ قرآن سے کہے گا یا حافظ القرآن, او قرآن کے یاد کرنے والے, او قرآن کے حافظ, اقرا اقرا, جو قرآن کی آیتیں تجھے یاد ہے, پڑھتا جا پڑھتا جا, ورتقی ورتقی, اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا چڑھتا جا. حافظ قرآن سے کہا جائے گا.
हाफिज जी से कहा जाएगा कि जो तरावी में तुम आयतें पढ़ते थे, वो जो मुसल्ले पर तुम आयतें पढ़ते थे, वो जो कुरान की आयतें तुम्हें याद है, अल्लाह कहेगा ओ हाफिज कुरान, ओ कुरान की याद करने वाले इकरा, जो कुरान की आयतें तुझे याद है पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियां जोर से बोलो चढ़ता जा। मैं कभी कभी हंसते हुए कहता हूँ कि डॉक्टर साहब से नहीं कहा जाए ना, ओ डॉक्टर साहब इंजेक्शन देता जा जन्नत की सीढ़ियां चढ़ता जा। अरे बोलो भाई, नहीं वकील साहब से नहीं कहा जाएगा, ओ वकील साहब झूठ बोलता जा जहन्नम के आला दर्जे चढ़ता जा। यार हाफिज जी को हम कुछ नहीं समझते, लेकिन हाफिज जी का ये मकाम होगा हश्र के मैदान में। मौलाना अब्दुल हफीज साहब आपके सामने ये कौम से कह रहा हूँ कि हाफिज जी को दुनिया कुछ नहीं समझती, लेकिन हाफिज जी का ये मकाम होगा कि अल्लाह कहेगा कि जो आयतें तू दुनिया में पढ़ता था सुनाता था वो आयतें पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियां चढ़ता जा। जोर से बोलो चढ़ता जा। और हाफिज जी की माँ, हाफिज जी के अब्बा भाई आए ना इन बच्चों के अब्बा आए भाई है कोई नजदीक में आप है? बोले बोले बिंदास जिनके अब्बा यहाँ पर मौजूद है। अब सुनो ओ बकायन वालों, सीका वालों, मध्य प्रदेश वालों, शाहजहांपुर वालों, हाफिज जी की माँ का क्या मकाम होगा हशर के मैदान में और हाफिज जी के बाप का क्या मकाम होगा। मैं नहीं कह रहा हूँ, हमारे नबी ने कहा है और हमारा ये भी ईमान है कि पूरी दुनिया का बोला हुआ गलत हो सकता है, चांद पर जाने वालों की बातें गलत हो सकती है, साइंसदानों की बातें गलत हो सकती है, पार्लियामेंट में बैठने वालों की बातें गलत हो सकती है और पीएम की तो कभी सही। अरे बोलो ना यार, उनको खुद नहीं याद है कि दुनिया में आने के बाद सच कब बोले थे उन्होंने। ओ यारो सुनो, हमारा यकीन है, जोर से बोलना, हमारा यकीन है कि पूरी दुनिया का बोला हुआ गलत हो सकता है, लेकिन हमारा ईमान है, हमारा यकीन है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकलने वाले अल्फाज जोर से बोलो कभी गलत नहीं हो सकते, पूरा मजमा बोलो कभी गलत नहीं हो सकते, कभी गलत नहीं हो सकते। और हमारे नबी ने फरमाया हाफिज जी की माँ के बारे में, हमारे नबी ने फरमाया हाफिज जी के अब्बा के बारे में, हमारे नबी ने फरमाया कि हाफिज कुरान के बाप को, हाफिज कुरान की माँ को हश्र के मैदान में अल्लाह कहता है, अल्लाह कहता है कि उन्हें बकायदा प्यारे नबी ने फरमाया कि नूर के मिंबरों पर बिठाया जाएगा। हाफिज जी की अम्मी को, हाफिज जी के अब्बा को अल्लाह नूर के मिंबरों पर बिठाएगा और प्यारे नबी ने फरमाया कि के सर पर जैसे ये अमामा ये साफा मेरे सर पर है, अभी हाफिजों को बांधा गया आपने देख लिया। प्यारे नबी ने फरमाया कि हश्र के मैदान में हाफिज जी की माँ के सर के ऊपर, हाफिज जी के बाप के सर के ऊपर एक ताज रखा जाएगा और नबी ने ये भी फरमाया कि उस ताज की रोशनी आफ्ताब और महताब चांद और सूरज से ज्यादा होगी, पूरा बकायम देखेगा, पूरा शाहजहांपुर देखेगा, पूरा मुल्क देखेगा, लोग ताज्जुब करेंगे कि ये कौन है जिनको इतना ऊंचा मकाम दिया जा रहा है, ये कौन है, ये कौन है। तो ऐलान होगा ये तो बकायम का किसान है जिसका बेटा हाफिज़े कुरान है, बकायम का किसान है जिसका बेटा हाफिज़े कुरान है। ओ मेरे यारो मुजाहिद साहब, मेरे घर में 11 डॉक्टर है, मेरे एक भाई के चारों बच्चे डॉक्टर है। एक बात समझ लो, एक बात पहले खुलकर समझ लो कि हम दुनिया की तालीम के, अल्लाह की कसम हम दुनिया की तालीम के विरोधी नहीं है। मैं खुद मेडिकल कॉलेज का प्रोफेसर हूं, मैं 14 साल से डॉक्टरों को पढ़ा रहा हूं, मैं कॉलेज में हूं, मैं मेडिकल कॉलेज का प्रोफेसर हूं, मेरी 3 बेटियां डॉक्टर, 3 बेटे डॉक्टर, 3 बहुएं डॉक्टर, 11 डॉक्टर मेरे घर में। मैं इसलिए कह रहा हूं कि मुजाहिद साहब मौलाना अब्दुल हफीज साहब, इन लोगों को लगता है कि मौलवी मुल्ला है तो शायद सिर्फ मदरसे की ही तालीम की बात करेंगे, ऐसा नहीं है। हम दुनिया की तालीम के बकायन वालों विरोधी नहीं है, हम कहते हैं कि आप
आपकी औलाद को बेहतरीन डॉक्टर बनाओ, बेहतरीन इंजीनियर बनाओ, बेहतरीन वकील बनाओ, बेहतरीन प्रोफेसर बनाओ, आईपीएस बनाओ, कलेक्टर बनाओ, पुलिस वाला बनाओ, जज बनाओ, कमिश्नर बनाओ। हम बिल्कुल मुखालिफ नहीं है, बल्कि हम जगह जगह जाकर हिंदुस्तान में मुसलमानों से अब ये भी कह रहे हैं मौलाना कि अपनी स्कूलें खोलो, अपने कॉलेज खोलो। क्यों क्यों खोलो? क्योंकि अगर तुम्हारी बेटियां तुम्हारी स्कूलों में नहीं जाएगी तो जिनके हाथ में जाएगी। आपने देखा होगा कि कर्नाटक में शैतानों ने क्या नाटक किया, कर्नाटक में शैतानों ने क्या नाटक किया कि कर्नाटक में उन्होंने कह दिया कि मुसलमान की बेटियों को अगर हमारे कॉलेज में पढ़ना है तो वो हिजाब नहीं लगाएंगी। आपको याद होगा कि मुस्कान नाम की एक हमारी बेटी, आपको याद होगा कि मुस्कान नाम की हमारी बेटी जब उसको 50-60 कुत्तों ने घेर लिया, समझ गया, वो डरी नहीं, वो बीच में गई और अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर का नारा लगाती रही, मगर उसने अपने चेहरे से अपने नकाब और हिजाब को नहीं हटाया। अल्लाह ने उसको वो इज्जत बख्शी कि मुस्कान पूरी दुनिया में हिजाब गर्ल के नाम से मशहूर हो गई। आज भी गूगल पर आप डालो हिजाब गर्ल तो मुस्कान की तस्वीर गूगल पेश कर दे। आप ये देखो, ओ मेरे यारो, तुम्हारी खुद की स्कूलें होगी, तुम्हारी बेटियां इज्जत के साथ जाएंगी, इज्जत के साथ हिजाब के साथ नकाब के साथ पढ़ेंगी। हम कहते हैं तुम्हारी खुद की स्कूल बकायद में। मैं आपसे अपील करके जा रहा हूं कि अपनी बेहतरीन स्कूलें बनाओ, अपनी बेहतरीन कॉलेजेस बनाओ, अपने बेहतरीन मदरसे बनाओ। और मुझे यकीन है इंशाल्लाह कि ये मदरसा, ये जामिया हसन बिन साबित एक छोटे से रूम में चल रहा है, ये जगह जिस शख्स ने दिया है हम उसको भी दुआएं देते हैं कि अल्लाह दुनिया आखिरत दोनों जहां में इस खानदान को इसका बेहतरीन बदला नसीब फरमाए। जोर से बोल दो आमीन। लेकिन बकायन वालों तय कर लो कि अब ये 150 बच्चे पढ़ते हैं, अब इतना सा मदरसा हमको नहीं चलेगा, अब हम बड़ा मदरसा बनाएंगे। ऐसा हाथ उठाकर बताओ क्या बनाएंगे, बोलो इंशाल्लाह क्या बनाएंगे। वाह मौलाना जुनैद साहब आप तैयार रहिए, जगह और देखिए, बड़ा मदरसा बनाएंगे। मुसलमानों में आपसे कह रहा हूं कि बनाओ अपने मदरसे, और मैं ये भी आपसे कह रहा हूं कि खुदा के वास्ते दुनिया की तालीम से भी आप पीछे मत रहो। आज अंजाई सब क्या हो रहा है, अभी देखो मिसाल समझ लो, मेरी बेटी अगर हमल से है, मेरी बहू अगर हमल से है, मेरी बीवी अगर हमल से है, अब हमको सोनोग्राफी करने जाना है। अब सोनोग्राफी करने के लिए हम अपनी बेटी को, अपनी माँ को, अपनी बहू को, अपनी बीवी को गैर मर्दों के पास ले जाते कि नहीं ले जाते? ले जाते। अरे कौन आपको, कौन सा इस्लाम आपकी बेटियों को डॉक्टर बनाने से मना कर रहा है? बनाओ अच्छे डॉक्टर। मेरा हॉस्पिटल है, मेरा खुद का हॉस्पिटल है, मेरे हॉस्पिटल में मेरे घर के 11 डॉक्टर हैं और मेरे घर की 6 औरतें हैं जो इज्जत के साथ हिजाब के साथ नकाब के साथ मुस्लिम औरतों का डिलीवरी का काम करती हैं। अगर आपकी बेटियां मुसलमानों, आपकी बेटियां डॉक्टर होगी तो इंशाअल्लाह आपकी औरतों को गैर मर्द डॉक्टरों के पास ले जाने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। बनाओ ना डॉक्टर। मैं जानबूझकर यहां पर फिर से आ गया दुनिया की तालीम। वकील बनाओ ना, क्यों भाई? आज सैकड़ों हजारों बेकसूर मुसलमान जवान, मौलाना अरशद नकवी ने दिल्ली में कहा कि मुसलमानों अपने बच्चों को बेहतरीन वकील बनाओ, क्योंकि आज सैकड़ों हजारों बेकसूर मुसलमान जेल की सलाखों में बंद पड़े हैं और हमारे पास मुसलमान बेकसूर जवानों का केस लड़ने के लिए अच्छे मुसलमान वकील नहीं है। कहां मना कर रहा है आपको इस्लाम? इस्लाम आपको कहां रोक रहा है? वकील बनाओ ना। आपको शिकायत होती मौलाना फसाद के टाइम में, एक तरफा जुल्म हो रहा, एक तरफा कार्रवाई हो रही, पुलिस हमको ही मार रही, हमको ही उठा रही। अरे तो तू बनना पुलिस, किसने मना किया तुझे भाई? अरे बोलो किसने मना किया? तू बनता ही नहीं पुलिस वाला, तू बनता ही नहीं कलेक्टर। क्यों, किसने मना किया? अरे मुसलमानों,
मैं साफ तौर से कहता हूं, खुतबे में मैंने जो आयत पढ़ा क्या, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, पूरे मुल्क में मुसलमानों से मैं कहता हूं कि सुनो सुनो सुनो, कुरान में रोजे का भी हुक्म है, कुरान में नमाज का भी हुक्म है, कुरान में जकात का भी हुक्म है, कुरान में हज का भी हुक्म है, और ये सारी बड़ी बड़ी इबादतें हैं, मगर सुनो मुसलमानों, हम ये कहते हैं कि कुरान में रोजे का हुक्म पहले नहीं आया, कुरान में जकात का हुक्म पहले नहीं आया, कुरान में नमाज का हुक्म पहले नहीं आया, कुरान में हज का हुक्म पहले नहीं आया। ओ मुसलमानों सुनो सुनो, तालीम कितनी जरूरी है, इल्म सीखना कितना जरूरी है, एजुकेशन शिक्षण कितना जरूरी है, कि कुरान में रोजा नमाज हज जकात का हुक्म पहले नहीं आया। कुरान की पहली आयत उतरी, पहला लफ्ज उतरा इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, कि पढ़ उस रब के नाम से जिसने तुझको पैदा किया। तो कुरान में सबसे पहला शब्द जो उतरा, जो नाजिल हुआ, वो है इकरा, और इकरा के माने है पढ़ो, तालीम। इसलिए तो मैंने शुरू में शेर पढ़ा कि मैंने माना मेरी आवाज नहीं जाएगी, दरो दीवार से टकरा के पलट आएगी, अब भी मौका है, अंधेरों का करो कोई इलाज, वरना ये नस्ल उजालों को तरस जाएगी। ओ मेरे यारो, ये औलाद अगर आज तुमने इनकी बेहतरीन तालीम और तरबियत का इंतजाम नहीं किया तो ये नस्लें तबाह हो जाएगी। और अल्लाह ने, जरा सोचो मुसलमानों, जरा सोचो मुसलमानों, अल्लाह ने रोजा नमाज हज ज़कात से पहले अगर पढ़ने का हुक्म दिया है तो कोई तो बात है तालीम। और ये भी सुन लो, उल्मा ने बड़ी प्यारी बात कही, मौलाना अब्दुल हफीज साहब मुफ्ती साहब, उल्मा ने कहा कि अल्लाह ने बकायन वालों, अल्लाह ने नमाज से हज से पहले पढ़ने का हुक्म इसलिए दिया कि वो रब भी जानता है कि जब तक मेरा बंदा मेरी बंदी पढ़ेंगे नहीं, मुझे भी नहीं पहचानेंगे। पढ़ेंगे तो पहचानेंगे रिस्क देने वाला कौन, पढ़ेंगे तो जानेंगे जिंदगी किसके हाथ, पढ़ेंगे तो जानेंगे मौत किसके हाथ, पढ़ेंगे तो जानेंगे नफा किसके हाथ, पढ़ेंगे तो जानेंगे नुकसान किसके हाथ, पढ़ेंगे तो जानेंगे ये पूरा जमीन आसमान का सारा सिस्टम और निजाम किसके हाथ, पढ़ेंगे तो जानेंगे। इसलिए अल्लाह ने पहले हुक्म क्या दिया, अरे बोलो जोर से, पढ़ो। और मैंने शेर क्या पढ़ा कि जिंदगी मांगो किसी से, न मोहब्बत मांगो, जिंदगी मांगो किसी से, न मोहब्बत मांगो, तख्त मांगो, न कोई ताजो हुकूमत मांगो, झूठी दुनिया है ये, दुनिया की न शोहरत मांगो, सिर्फ अल्लाह से तुम इल्म की दौलत मांगो, इल्म मांगो अल्लाह से, तख्त ताज मत मांगो। मैं तो मुजाहिद साहब कभी कभी कहता हूं कि तख्त ताज तो मत मांगो, क्योंकि इसकी कोई हैसियत नहीं आजकल, आजकल इसकी कोई हैसियत नहीं, किसको भी मिल जा रहा, नहीं समझा, किसको भी मिल जा रहा, ऐरा गहरा तू खैरों को मिल जा रहा। अब आप देखो, मैं महाराष्ट्र से आया हूं, आपको मालूम है महाराष्ट्र का तख्त किसको मिला, मालूम है आपको, महाराष्ट्र का तख्त मिला रिक्शा वाले, जो रिक्शा चलाता था मुफ्ती साहब एकनाथ शिंदे, रिक्शा वाले को मिला। दिल्ली का तख्त झाड़ू वाले को, नहीं समझा, केजरीवाल। और पूरे मुल्क का तख्त तुम खुद बोलो, पूरा पूरे मुल्क का तख्त शाहवाज़े को, तब अंदाजा लगाओ आपके तख्त की हैसियत क्या है। हम ये कहते हैं कि अल्लाह से इल्म मांगो, इल्म क्यों मांगो, क्योंकि इल्म इंसान की औकात बढ़ा देता है, इल्म सोई हुई तकदीर जगा देता है, इल्म सीखोगे तो तकदीर संवर जाएगी जिंदगी, वरना अंधेरों में गुजर जाएगी। इल्म जिसको नहीं, मंजिल को कहां पाता है, तो करे राह में खा खा के ही मर जाता है। हम कह रहे इल्म सीख। और एक चीज सुन लो, बड़े प्यारे अशार इमरान प्रतापगढ़ी के मेरी निगाहों के सामने आ गए, क्यों बड़े प्यारे अशार, मुसलमान ये तालीम पर बात चल रही है तो सुनो, बड़े प्यारे अशार और ये नसीहत कि मुसलमानों तुम्हारे पास में अब तालीम के, एजुकेशन के, शिक्षण के अलावा कोई रास्ता नहीं। ये जो तुम रोना रो रहे हो ना, ये जो रोना रो रहे हो, ये रोना मत रो, अब तुम्हारे पास तालीम के अलावा कोई रास्ता नहीं है। तालीम हासिल करोगे, दुनिया में भी इज्जत मिलेगी, तरक्की मिलेगी, और आखिरत में भी कामयाब रहोगे, याद रखो। तो इमरान ने बड़े प्यारे अशआर कहा, वो सुन लो,
वक्त की ये जरूरत समझ लो, वक्त की ये जरूरत समझ लो, दिन पड़े अब गुजारा नहीं है। वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। फकान साहब देखे, वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। ना कोई रहनुमा ना हुकूमत, ना कोई रहनुमा ना हुकूमत, कोई भी अब हमारा नहीं है। ना कोई रहनुमा ना हुकूमत, कोई भी अब हमारा नहीं है। और अगला शेर मुजाहिद भाई, इब्तिदा लफ्ज इकरा से यारो, इब्तिदा लफ्ज इकरा से यारो, जिसके कुरान की हो रही हो। क्या बात है। इब्तिदा लफ्ज इकरा से यारो, जिसके कुरान की हो रही हो। कौम ऐसी भी रह जाए जाहिल, कौम ऐसी भी रह जाए जाहिल, ये खुदा को गवारा नहीं है। ऐसी भी रह जाए जाहिल, ये खुदा को गवारा नहीं है। बिन पड़े अब गुजारा नहीं है। और अगला बड़ा अजीब शेर कह दिया, तुम पढ़ो और पढ़ कर लिखो सब, क्या बात है, वरना तारीख बदली मिले। अल्लाह अकबर। देखिए अल्फाज पर ध्यान दे, तुम पढ़ो और पढ़ कर लिखो सब, वरना तारीख बदली मिलेगी। यानी अगर तुम पढ़ेंगे नहीं तो तुम्हारी नस्लों को अगली हिस्ट्री पता भी नहीं चलेगी, क्योंकि तारीख बदली जा रही है, हिस्ट्री बदली जा रही है। आज से कुछ साल पहले मैं भोपाल आया था तो भोपाल का एक स्टेशन हबीबगंज था, मगर अब रानी कमलावती हो गया। तारीख बदली, अरे बोलो ना भाई, हिस्ट्री बदली जा रही है, बदल गई। भाई कुछ सालों पहले जब मैं यूपी के 8 दिन के दौरे पर आया था तो मैं इलाहाबाद से होकर पूरे यूपी में घूम रहा था, लेकिन जब वापस लौटा तो इलाहाबाद प्रयागराज में आया। समझ लो मैं क्या कह रहा हूं। तो शायर क्या कह रहा है कि हिस्ट्री बदली जाएगी, तो मुसलमानों को हम ये कह रहे हैं, तुम पढ़ो और पढ़ कर लिखो सब, वरना तारीख बदली मिलेगी। अब कलम और कागज से पढ़कर, अब कलम और कागज से पढ़कर, दूसरा कोई चारा नहीं है। अब कलम और कागज से पढ़कर, दूसरा कोई चारा नहीं है। पढ़ने लिखने से सब कुछ मिलेगा, ओ बकाया मालो, सब कुछ मिलेगा। सुनो कितना प्यारा शेर, पढ़ने लिखने से सब कुछ मिलेगा, दौरे हाजिर भी और आखिरत भी। क्या बात है, वाह वाह वाह। पढ़ने लिखने से सब कुछ मिलेगा, दौरे हाजिर भी और आखिरत भी।
कब तलक रोते रोते कहोगे दौर हाजिर हमारा नहीं है। बिन पढ़े बिन पढ़े बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। और आखिरी शेर देखें, मुसलमान मुसलमान बड़ा रोना रो रहा है जुल्म का। आखिरी शेर देखिए, मुसलमान जुल्म का रोना रो रहा है। अब देखिए शायर क्या कह रहा है। हर तरफ जुल्म की साजिशें हैं, इनसे बचने की गर ख्वाहिशें हैं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। हर तरफ जुल्म की साजिशें हैं, इनसे बचने की गर ख्वाहिशें हैं। सिर्फ तालीम ही है सहारा और कोई सहारा नहीं है। सिर्फ तालीम ही है सहारा और कोई सहारा नहीं है। तो मैं पूरे हिंदुस्तान में जाकर मुसलमानों से ये कह रहा हूं मौलाना कि जब अल्लाह ने सबसे पहले पढ़ने का हुक्म दिया तो पढ़ना भाई। अच्छा एक और हर बार अजीब बात है मुजाहिद साहब, जवान कुरान से इतना प्यार करते हैं, ये जुमला सुनना, ये जवान मुसलमान जवान कुरान से इतना प्यार करते हैं कि किसी कुत्ते ने अगर कुरान पाक की बेइज्जती की तो ये मुसलमान जवान जान देने को भी तैयार हो जाता है, जान लेने को भी तैयार है, इतनी मोहब्बत है। लेकिन ये कौन सा दोगलापन है जब कुरान से इतनी मोहब्बत है कि अगर कुरान की कोई बेइज्जती करे तो तू उसकी जान लेने को तैयार हो जाता। तो जब इतना प्यार कुरान से है तो कुरान के पहले लफ्ज इकरा पर पढ़ने पर अमल क्यों नहीं करना? पढ़ो ना। अच्छा चलो शर्माना मत, मैंने मोतीपुरा में भी कायतुल्लाह साहब के प्रोग्राम में पूछा था, चलो बताओ इतने मजमे में शर्माने की कोई जरूरत नहीं, पीछे बैठ कर मत देखना, तुम अगर है तो हाथ उठाना। बताओ इतने मजमे में वकील कितने बैठे हैं? बताओ पीछे मत देखो, तू इधर देख, तू है क्या? नहीं ना, तू इधर है नहीं। देखो मुझा मैं एहसास दिलाने के लिए कह रहा हूं। अच्छा एक बात बताओ, इस मजमे में पुलिस अधिकारी कितने बैठे हैं? बताओ, कोई नहीं। अच्छा एक बात बताओ, इसमें जज कितने बैठे? जज बोलेंगे मुफ्ती साहब वकील हैं तो जज कहां से? अच्छा कमिश्नर कितने बैठे बताओ? जीरो बटा नहीं। मैं सिर्फ एहसास दिलाने के लिए बोल रहा हूं कि जो कुरान पढ़ने का हुक्म दे रहा है मौलाना वो काम पढ़ने को तैयार नहीं और फिर रोना रो रही है। अरे भाई मेराज के वक्त में और बार बार हम सुनते हैं ना कि जैसे हमारे आमाल जाएंगे वैसे ऊपर से फैसले आएंगे, हम पढ़ने को तैयार नहीं। आज आप देखो दलित भाइयों को, बौद्ध भाइयों को देखो कि दुनिया उनसे नफरत करती थी लेकिन बाबा साहेब अंबेडकर ने जब उनसे कहा पहला गुर, बाबा साहेब ने अपनी कौम को तीन मंत्र बताए, तीन चीजें बताई बाबा साहब ने अपनी कौम से कहा और तीनों मंत्र कुरान के। बाबा साहब ने पहला मंत्र पहला सबक उनके समाज को कहा शिका यानी तालीम, कहां से लिया? अरे बोलो ना, कुरान से। बाबा साहेब ने दूसरा मंत्र अपने समाज को कहा संगठित हुआ संगठन इत्तेहाद, कहां है? अरे बोलो कुरान में। मुसलमान मुत्तहिद नहीं हो रहा। अभी हसनैन हबीबी साहब मुजाहिद हसनैन हबीबी साहब अभी कह रहे थे कि मुसलमान आज सुन्नी वहाबी और बरेलवी और तबलीगी और जमाती में इतना बेकार लड़ रहा है कि दुनिया इसके तमाशे देख रही है। अभी आपको मालूम है महाराष्ट्र के नासिक से इतना खतरनाक वीडियो वायरल हुआ कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मैं चैनल पर बोलते बोलते रो पड़ा, मेरी आंखों से आंसू निकले। मुसलमान का वीडियो, एक दाढ़ी वाला मुसलमान जवान है, सुनो आप, एक दाढ़ी वाला मुसलमान जवान है मौलाना, टोपी है दाढ़ी है नमाजी है, उसको तीन चार मुसलमान लड़कों ने जो हरकतें
बजरंग दल वाले करते हैं, जो हरकतें आरएसएस वाले करते हैं, जो हरकतें विश्व हिंदू परिषद वाले करते हैं, तुमको शिकायत यह है कि वो तुमको मारते हैं, पकड़कर तुम्हारी बॉम्ब लिंचिंग करते हैं। लेकिन मैं शर्म के साथ कह रहा हूं कि नासिक के कुछ मुसलमानों ने, जो चार मुसलमान पांच मुसलमान नौजवान है, उन्होंने एक मुसलमान दाढ़ी टोपी वाले नौजवान को पकड़ा और पकड़कर उसको मारा और उलमा को, तबलीगी उलमा को गालियां देने लगाया और उसको ऐसे ही उसको मारा जैसे बजरंग दल वाले और विश्व हिंदू परिषद वाले मुसलमान जवान को पकड़कर मारते हैं। शर्म आनी चाहिए कि आज मसलक और जमात के झगड़े इतने बढ़ गए हैं कि एक मुसलमान दूसरे मसलक के मुसलमान को पकड़कर मार रहा है। कहां से तरक्की करोगे? कुरान ने कहा था इत्तेहाद वला तनाज़ाउ, आपस में झगड़ना मत, फतफसदु वरना कमजोर हो जाओगे, वतज़हबरी हुकुम, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। लड़ रहे हैं आपस में। बकायन वालों, मैं आपसे कह रहा हूं कि तालीम हासिल करो, इत्तेहाद कायम करो और संघर्ष करो, यानी कोशिश करो, मेहनत करो। चलो आओ, अब एक बात मैं आपसे कहता हूं, अब एक बात जो मेरा एक उनवान है उस पर बोलने से पहले, आज का उनवान बड़ा प्यारा रखा मौलाना जुनैद साहब ने इस्तकबाले रमजान, उस पर बोलने से पहले आखिर जुमला, मैं तालीम और मुफ्ती साहब मैं आपके सामने कह रहा हूं, मुजाहिद साहब के सुनो, मुसलमानों अपनी बेटियों की अच्छी तालीम का इंतजाम करो, दीन की भी और दुनिया की। स्कूल मुसलमान खोलते नहीं। अच्छा, किसी ने खोला मुजाहिद साहब तो 6-7 महीने में उसको बंद करना पड़ता है क्योंकि मुसलमान फीस ही नहीं देता है। नहीं समझा? मुसलमान को चाहिए फ्री का। क्या चाहिए? फ्री का। अरे फीस दो भाई, अपनी स्कूलें खोलो, अपने कॉलेज खोलो, तुम्हारी स्कूल रहेगी तो तुम्हारी बेटियां इज्जत के साथ पढ़ेगी, लिखेगी, टीचर बनेंगी, डॉक्टर बनेंगी, इंजीनियर बनेंगी, दुनिया की भी आला तालीम रहेगी। अच्छे मदरसे खोलो। सुनो मुसलमानों, मैं अब ये कहते हुए बड़ा शर्म मुझे महसूस हो रही है मुजाहिद साहब कि आज ईमान वालों के इतने बुरे दिन आ गए। कभी हमने सोचा नहीं था कि मुसलमानों के इतने बुरे दिन आएंगे। कितने बुरे दिन आ गए कि आज मुसलमानों की बेटियां, ईमान वालों की बेटियां अदालत में जाकर ये एप्लीकेशन दे रही है कि मैं अपनी मर्जी से इस्लाम को छोड़ रही हूं। क्यों? क्योंकि तुमने, हमने अपनी बच्चियों की तरबियत में कमी की है, उनको दीन के इस्लाम की सही तरबियत नहीं दिया है। हसान बिन साबित की बेटियां भी पढ़ती हैं, पढ़ती है। मैं आपसे कह रहा हूं कि दुनिया भी अपनी बेटियों को पढ़ाओ और हसान बिन साबित को बड़ा करो, मजबूत करो, अच्छा बनाओ। और अगर 4 उस्ताद पढ़ा रहे होंगे, अभी कितने उस्ताद है? 3 उस्ताद पढ़ा रहे होंगे, 10 उस्ताद लगाओ, मगर अपनी बेटियों की भरपूर बेहतरीन दीनी तालीम और तरबियत का इंतजाम करो। जरा दोनों हाथ उठाकर बताओ कि इंशाल्लाह हम अपनी बच्चियों को और अपने बेटों को अच्छी तालीम दिलाएंगे। ऐसे दोनों हाथ उठाकर मुझे बताओ। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो आओ, अब एक चीज बोलकर अपनी बात समेटूंगा कि देखो आज कितनी शाबान है। अरे बोलो ना भाई, अरे बोलो, 21 शाबान। अब बस 8 दिन के बाद, ओ यारो सुनो, अल्लाह से दुआ करना, अल्लाह से दुआ करना। अब जो बहुत प्यारी बात अल्लाह जहन में डाल रहा है तो कह रहा हूं, अल्लाह से दुआ करना। चलते फिरते क्या दुआ करना? अल्लाहुम्मा बारिक लना फी शाबान व बल्लिगना इला रमजान। अल्लाह से दुआ करना, ए अल्लाह हमारे शाबान में इतनी बरकत अता फरमा, ए अल्लाह हमारे शाबान में इतनी बरकत अता फरमा कि बल्लिगना इला रमजान। ए मौला हमको रमजान तक पहुंचा दे, रमजान तक पहुंचा दे। क्यों? इसलिए कि मुफ्ती साहब पिछले साल क्या हुआ, मैंने देखा बकायन वालों ताज्जुब करेगा। मैं खुद चांद रात को मगरिब की नमाज पढ़ा रहा था, फरकान साहब, चांद रात को मैं मगरिब की नमाज पढ़ा रहा था, मगरिब का सलाम फेरा मैंने, मेरे हाथ में चिट्ठी आ गया और ऐलान कर दो, चिट्ठी का आएगी थी कि फुलाओ चांद के इधर रमजान का दो ऐलान कर दो। एक ऐलान ये कि चांद दिख गया, आज पहली तरावी है, मैंने ऐलान कर दिया। और दूसरा ऐलान ये था कि फुला शेठ साहब का इंतकाल हो गया, तरावी के बाद में उनकी जनाजे की। अब जरा सोचो यारो, ये क्यों कह रहा हूं, जरा सोचो
कि रमजान कितना कीमती है, जरा अंदाजा लगाओ कि महबूब नबी, लाडला नबी, बख्शा बख्शाया नबी, चहीता नबी 3 महीने पहले से दुआ करते थे, अल्लाहुम्म बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना इला रमजान। हमारे नबी दुआ करते थे, ए अल्लाह हमारे रजब में बरकत अदा फरमा, ए अल्लाह हमारे शाबान में बरकत अदा फरमा और इतनी बरकत अदा फरमा के बल्लिगना इला रमजान, हमको रमजान तक पहुंचा दे। तो जरा सोचो यारो, कुछ तो बात होगी रमजान में, है रमजान में ये खास बात है, मैं तफसील नहीं करूंगा, सिर्फ थोड़े इशारे करते जा रहा हूं, रमजान में ये खास बात है मकायन वालों, इसलिए चलते फिरते अल्लाह से मांगो, क्योंकि भरोसा नहीं है कि रमजान मिलेगा या नहीं मिलेगा। क्यों भरोसा नहीं है भाई, जिंदगी तक का तो कोई भरोसा नहीं। अभी मेरा प्रोग्राम कल नासिक में है, परसों तेलंगाना में है, हैदराबाद में प्लान बने हुए हैं, टिकट भी बने हुए हैं, लेकिन मुझे खुद को खबर नहीं कि बकायन से जाऊंगा या नहीं जाऊंगा। अब रमजान मिलेगा या नहीं मिलेगा कोई खबर नहीं है। एक रमजान अगर मिल जाता है, सुनो प्यारे नबी ने फरमाया कि अगर किसी खुश नसीब को एक रमजान मिल जाए तो वह हजारों महीनों की इबादतों का सवाब, हजारों साल की इबादतों का सवाब अपने दामन में समेट लेता है। एक रमजान क्यों? क्योंकि इतना बरकत वाला है वो महीना कि अल्लाह कहता है अगर कोई मेरा बंदा इस महीने में अगर कोई नफिल अदा करता है तो मैं उसे फर्ज का सवाब देता हूं, और अगर कोई फर्ज अदा करता है तो मैं 70 फर्ज का सवाब देता हूं। इसलिए इस कीमती महीने को अल्लाह से मांगना। अब रजब तो चला गया, क्या मांगना, शाबान भी गया, बचे कितने, 8 दिन। तो 8 दिन अल्लाह से, टू व्हीलर पर जा रहे हो, इधर देखो इधर देखो, टू व्हीलर पर जा रहे हो, अल्लाह रमजान दे दे, कोई अरबी नहीं मांगने की जरूरत नहीं, अल्लाह को सब समझता है। क्यों? बस जा रहे हर दफा में मांग सकते, अल्लाह रमजान दे दे, ए अल्लाह रमजान दे दे, ए अल्लाह शबे कदर नसीब फरमा, ए अल्लाह ताक रात नसीब फरमा, ए अल्लाह रमजान के तीनों अशरे नसीब फरमा। चलते फिरते खेत में काम कर रहे हो, औरतों से कह रहा हूं कि किचन में रोटी बना रही है, कपड़े धो रही है, अल्लाह से रोते रोते मांगना कि ए अल्लाह रमजान दे दे, ए अल्लाह रमजान दे दे, क्योंकि मेरी बहनों अगर किसी खुश नसीब को एक रमजान मिल गया तो वो हजारों साल की इबादतों का सवाब अपने दामन में डाल लेता है। और सुनो, जैसे आज हम मौलाना, जैसे आज हम इस्तकबाल रमजान की बात कर रहे हैं, इस्तकबाल मींस वेलकम, वेलकम, क्यों, जैसा अभी मैं आ रहा था तो आप लोगों ने इस्तकबाल किया, सैकड़ों जवान टू व्हीलर पर आ गए, अच्छा लगा कि चलो शाजापुर वाले किसी आलिम का बड़ा एहतराम करते हैं, उलमा का बड़ा एहतराम करते हैं। क्यों? कोई आलिम आता है तो गालियों से इस्तकबाल, नारों से इस्तकबाल, फूलों से इस्तकबाल होता है। मुझसे किसी ने कहा, कभी कभी क्या होता है कि इस इस्तकबाल से कुछ लोगों के पेट भी दुखते हैं, जाहिदाने खुश्क थे। मैं ये कहता हूं कि अगर आप आलिम का सच्ची नियत से इस्तकबाल कर रहे हो, इंशाअल्लाह एक आलिम की मोहब्बत पर अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी नस्लों में इल्म पैदा करेगा, याद रखो आप। और सुनो, मैं तो मेरा सियासी डायलॉग में ये कहता हूं कि जब लुच्चे लफंगों का इतना इस्तकबाल होता है तो आलिम का इस्तकबाल हुआ तो क्या फर्क पड़ा। अरे भाई, जो नेता बनते हैं एक नंबर के दो नंबर नहीं, एक नंबर गया दो नंबर ही, दो नंबर, तो उनका इस्तेमाल हो रहा है तो किसी आलिम का करे। अब जैसे तुमने मेरा इस्तेमाल किया, सुन लो ये इस्तेमाल रमजान, ऐसे ही प्यारे नबी रमजान का इस्तेमाल करते, खुशियां मनाते थे। हदीस में है, सिर्फ इशारा करके आगे बढ़ रहा हूं, हदीस में है, सहाबा कहते हैं कि जब रमजान करीब आता तो सहाबा कहते हैं हुजूर हमको जमा करते, हुजूर हमको जमा करते, और क्या कहते, या अय्युहन नास, ऐ तमाम इंसानों, कद अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीमुन मुबारक फीही लैलतुन खैरुन मिन अल्फ शहर। सहाबा कहते हैं कि हुजूर हमको रमजान आता तो करीब करते और कहते, ऐ लोगो, एक तुम पर एक महीना साया फगन हो रहा है जो बड़ी बरकतों वाला है, बड़े खैर वाला है, और ऐ लोगो सुनो सुनो, उसमें एक ही रात ऐसी होगी जो हजारों महीनों से अफजल होगी। क्यों भाई? तो वो आ रहे हैं ना,
अच्छा वो आ रहा है तो उसका इस्तकबाल करना है, और इस्तकबाल कैसा? पूरी नीयत के साथ अल्लाह से मांगना है, और इस्तकबाल ये है कि उसमें जो इबादत फर्ज है उसको करना है। और रमजान की सबसे मकबूल प्यारी इबादत कौन सी है? सुन लो बड़ी प्यारी बात, रमजान में सबसे ज्यादा पसंदीदा इबादत अल्लाह को कोई है तो वो है रोजा। रोजा साहबा ने, मौलाना साहबा ने जंग के मैदान में भी रोजे नहीं छोड़े। इस्लाम के मुजाहिद साहब जो सबसे अधीम जंग हुई है ग़ज़वा बदर, कौन सी ग़ज़वा बदर? इधर मुट्ठी भर जमात थी ईमान वालों की और सामने हजार का लश्कर था। प्यारे आका कह रहे या रब्बुल आलमीन अगर ये मुट्ठी भर इस वक्त अगर खत्म हो जाते हैं तो जमीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई बाकी ना रहेगा। ग़ज़वा बदर का मौका है, जंग का मौका है, 17 रमजान है और रमजान के मौके में जंग आ रही है, फिर भी सहाबा ने रोजे की हालत में जंग लड़ा है, रोजा नहीं छोड़ा है। और हम तो क्या करते मुसलमान, अरे बाप रे बहाने बहाने से रोजा छोड़ देते हैं। मुफ्ती साहब आप सुनेंगे तो हंसेंगे, एक लतीफा, बहाने से रोजा छोड़ देते हैं। अच्छा होशियार भी बहुत हो गए, मसले भी मालूम हो गए, मसले भी मालूम हो गए। मैं पिछले रमजान में गुजरात जा रहा था जी, एसी जाहिर बात है मैं एसी फर्स्ट क्लास में रहता हूँ जी, समझे आप, ये भी इल्मों की वर्कर पेशेंट। तो एसी फर्स्ट क्लास में मुजाहिद साहब जा रहा, सामने एक फैमिली बैठी है चार पांच मुसलमान, नंदुरबार स्टेशन आया है, एक स्टेशन आता है, तो वो फैमिली के दोनों जवान उतरे नीचे स्टेशन पर, उन्होंने केले लाए, समोसे लाए। मुफ्ती साहब ये सुनने जैसी बात है, फैमिली सामने मुसलमान बैठी है एसी फर्स्ट क्लास में, हम लोग केले लाए, समोसे लाए, कचोरी लाए और मस्त खाने लगे। मैंने धीरे से आखिर में उनको बोला कि यार आप लोग तो मुसलमान लगते हैं, तो कहा कि हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम कौन है मुसलमान है। फिर मुझसे कहने लगे, मैंने जैसी बात शुरू किया तो कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह हम तो मुसलमान है, तो मैंने कहा यार रमजान का महीना है और आप लोगों ने रोजा नहीं रखा, तो मुझसे क्या कह रहे हैं मुफ्ती साहब आप तो हुलिये से कोई मौलाना लग रहे हैं। मैंने कहा हाँ, तो वो उल्टा मुझसे क्या करे, आप अपने आप को मौलाना भी कह रहे? मैंने कहा मुफ्ती हूँ, तो कहा कि अजीब बात है आप अपने आप को मुफ्ती कह रहे और आपको ये मसला नहीं मालूम है कि सफर में रोजा छोड़ सकते हैं। मैंने कहा हाँ ये मसला तो मालूम है कि सफर में रोजा छोड़ सकते हैं, लेकिन एसी में भी छोड़ सकते हैं ये नहीं मालूम था। ओ मेरे यारो रोजा मत छोड़ना जवानो, रोजा बड़ी इबादत है, और कितनी बड़ी इबादत है सुन लो। प्यारे नबी ने फरमाया कि अल्लाह ये कहता है, क्या कहता है अल्लाह, अस्सौमुली, दो अल्फाज मिलते हैं हदीस में, प्यारे आता फरमाते हैं कि अल्लाह ये कहता है अस्सौमुली के रोजा मेरे लिए है, रोजा मेरे लिए है, और एक लफ्ज है अजजी भी और दूसरा लफ्ज है उत्साह भी के रोजे का बदला मैं दूंगा, और दूसरा लफ्ज ये है जवानो अल्लाह कहता है रोजे का बदला मैं खुद हूं। तो कितनी बड़ी बात है, अल्लाह कहता है रोजे का बदला मैं खुद हूं। जरा दोनों हाथ उठाकर बताओ कौन कौन ये चाहता है कि अल्लाह उसका हो जाए, ऐसे दोनों हाथ उठाकर बताओ। माशा अल्लाह, तो अब सीजन आ रहा है अल्लाह को अपना बनाने, सीजन आ रहा है अल्लाह को अपना बनाने का। मैं बहनों से भी कह रहा हूँ कि रोजा नहीं छोड़ना, शरीयत ने जिन हालात में इजाजत दी है उस वक्त रोजा छोड़ना, लेकिन ऐसा ऐसा बगैर किसी मजबूरी के। जवानों से भी मैं कह रहा हूँ रोजा नहीं छोड़ना। अच्छा कुछ जवान क्या करते हैं, मैंने एक जवान से पूछा मुफ्ती साहब भाई तुझे भूख नहीं बर्दाश्त होती क्या? बोले नहीं मुफ्ती साहब भूख का कोई मामला नहीं है। मैंने कहा अच्छा पानी का मसला है, पानी नहीं बर्दाश्त होता है ज्यादा देर? नहीं नहीं मुफ्ती साहब पानी का भी कोई टेंशन नहीं है, आप दो दिन पानी मत दो। फिर मसला क्या है? तो धीरे से उसने कहा पूरी। क्या मसला है? पूरी। मुफ्ती साहब पूरी दो तीन घंटे से ज्यादा मैं छोड़ नहीं सकता। अरे अल्लाह यही तो चाह रहा है। और सुनो
जिनको नशे की आदत होती है, बुड़ी की आदत होती है। कुछ लोग ऐसे हैं मालदार कि जिनको हर एक मिनट के बाद में सिगरेट चाहिए, लेकिन जब रमजान में अल्लाह की मोहब्बत उन पर आ जाती है, गालिब हो जाती है, वो रोजा रखते हैं, अल्लाह की कसम वो एक महीना तक के सिगरेट छोड़ देते हैं, बुड़ी छोड़ देते हैं, नशे की चीज छोड़ देते हैं। तो अल्लाह यही तो चाहता है, अल्लाह कहता है कि मैं यही तो चाहता हूँ, लअल्लकुम तत्तकून, कि तुम मुत्तकी बन जाओ। यानी अल्लाह बता देता है कि जब मेरी मोहब्बत तेरे दिल में आ गई तो एक महीने के लिए तूने पूरी छोड़ दिया, एक महीने के लिए तूने सिगरेट छोड़ दिया। अगर एक महीने के लिए छोड़ दिया तो अदालत इस नतीजे पर पहुंची कि हमेशा के लिए भी छोड़ सकता है। बेशक भाई जी, बेशक भाई, एक महीने के लिए छोड़ दिया इसका मतलब, और अल्लाह यही तो चाहता है। अरे रमजान, हिंदू भाइयों को बताओ कि रोजा सिर्फ भूखे प्यासे रहने का नाम नहीं है, रोजा कुछ सिखाता है, रोजा एक इंसान को अच्छा इंसान। अभी देखो रोजे में प्यारे नबी ने क्या कहा, अगर कोई तुमसे बहस कर रहा है, झगड़ रहा है, तो उससे कह दो, झगड़ो मत, उससे कह दो कि मेरा रोजा है। क्या कह दो? लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उससे ये कहो कि मगरिब के बाद मिलना बेटा। अब मिलना मगरिब बाद, मगरिब बाद मिलना, फिर देखेंगे किसमें कितना दम। नहीं नहीं, रोजा इंसान को बेहतरीन इंसान बनाने का, रोजा आपको मुत्तकी और परहेजगार बनाता है, रोजा आपको गुनाहों से दूर रखने का काम करता है। इसलिए मैं जवानों से कह रहा हूं कि जवानों, सहाबा ने, आशिकों ने, नबी के दीवानों ने जंग के मैदान में सख्त गर्मी में रोजा नहीं छोड़ा, और अपन तो माशाल्लाह अब तो जो रोजे आएंगे मुफ्ती साहब, मेरा ख्याल 20 रोजे तक तो सर्दी ही रही। जी बिल्कुल हक है, 20 रोजे तक तो सर्दी ही रहेगी। ओ यारो, ये सोच कर रोजा रख लेना कि नहीं मालूम अगला रमजान मिलेगा या नहीं मिलेगा, नहीं मालूम अगला रमजान मिलेगा या नहीं मिलेगा। और हर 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 दिन दुआ करना कि अल्लाह शबे कदर नसीब फरमा, शबे कदर नसीब फरमा, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने उसके बारे में कहा है कि वो हजारों महीनों से अफजल है। यानी एक प्यारे नबी ने कहा कि किसी खुश नसीब को एक शबे कदर भी मिल जाए तो वो हजारों महीनों का सवाब इनाम अज्र अपने दामन में समेट लेता है। तो अल्लाह से दुआ करना, और वो रात कितनी कीमती है कि नबी ने ये भी कह दिया, उसको तलाश करो, ढूंढो, और अखीर अशरे की 5 रातों में तलाश करो। ताक रातों की इबादत करना, ताक रातों का एहतमाम करना, 21, 23, 25, 27, 29, इन 5 ताक रातों में शबे कदर को तलाश करना, यह है रमजान का एहतराम, यह है रमजान की कदर। और आखिर जुमला सुन लो कि अगर रमजान ये भी मिला और ऐसे ही चला गया जैसा पहले चले गए थे, तो जिंदगी में किसी को 50 मिल गए, किसी को 60 मिल गए, किसी को 70 मिल गए, जिंदगी में 80 मिल गए, लेकिन अगर ऐसे ही गुजर गए तो तूने एक भी रमजान से कुछ भी हासिल नहीं किया। तो कहो इंशाअल्लाह इस रमजान की हम कदर करेंगे, पूरा मजमा कहो इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह तरावी का एहतमाम करेंगे, कहो इंशाअल्लाह। अच्छा तरावी कौन कौन नहीं पढ़े ना, हाथ उठाओ। देखो तरावी, अच्छा अब तरावी कौन कौन पढ़े ना, हाथ उठाओ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, हाँ। अच्छा तरावी हाफिज साहब को कौन कौन सताए ना, हाथ उठाओ। हाफिज साहब को सता दे अगर रोजाना 10 बजे खत्म हो रही थी तरावी, मौलाना फरकान साहब अगर किसी दिन 10:05 हो गए तो इतना प्यार से हाफिज जी को याद दिला, हाफिज जी आज शायद 5 मिनट ज्यादा हो गए ना, यानी कल से याद रख लिया। नहीं यार, कुरान को चैन से सुन, और हाफिजों से भी मैं कह रहा हूं हाथ जोड़ना इस्लाम में जायज नहीं, लेकिन मैं मेरी बिरादरी के हाफिजों से भी कह रहा हूं कि खुदा के वास्ते कुरान की बेअदबी मत करना। पब्लिक आपको कुछ भी कहे, जल्दी पढ़ो जल्दी पढ़ो जल्दी पढ़ो, मगर जल्दी जल्दी मत पढ़ो, मत पढ़ना। मैं हाफिजों से भी कह रहा हूं, है ना, कोई हाफिज अगर ये समझे ना कि मैं जितनी जल्दी कर लूं 5 घंटे में खत्म कर दूं तो पूरे मुक्तदी बड़े, अरे बोलो
खुश हो जाएंगे। ये कुरान पर जुल्म है, कुरान पर जुल्म मत करना। हाफिजों से भी मैं कह रहा हूँ और पब्लिक से भी कह रहा हूँ कि जो हाफिज तेज पढ़ रहा है आप उसको मोहब्बत से समझाओ। हाफिज जी अल्फाज समझ में नहीं आ रहे ना, तो हाफिज जी खुद ही आराम से पढ़ेंगे। लेकिन बेचारा हाफिज जी स्पीड कब बढ़ाता जब तुम पीछे से टोचते, जब जाके हाफिज जी की स्पीड बढ़ जाती। अरे बोलो, कुरान को चैन से सुनो। हरम में तरावी होती है, अल्लाह करे के सबको नसीब हो कहो आमीन। रमजान में उमरा सबको नसीब हो कहो आमीन। वहां पारा होता ना, एक पारा तो बेटा ढाई घंटे लगते हैं एक पारे। अल्हम्दुलिल्लाह हरम के इमाम से ज्यादा हमारे यहाँ के पुख्ता हाफिज है, ढाई घंटे में हम पांच पारे करते हैं। हरम का इमाम हमको कहीं भी नहीं। देखो हाफिज साहब कह रहे हैं कि डेढ़ में खत्म कर देंगे पांच जी, है ना, यानी 20 मिनट का टारगेट भाई। हाफिज जो है ना 20 मिनट में पारा पढ़ लेना है। ओ यारो, हरम में ढाई घंटे में एक पारा होता है, हालांकि वो तो अरबी समझते हैं मगर फिर भी कितना इत्मीनान से पढ़ते। मौलाना जुनैद साहब आपने अच्छा किया इस्तकबाल रमजान उनवान डाल दिया ताकि ये बातें भी रमजान से पहले हो गई जो काम की बातें हैं। तो तरावी पढ़ना, और मेरी बहनों से मैं कह रहा हूं कि मेरी बहनों रमजान में कुरान की तिलावत का एहतमाम करना। रमजान में अल्लाह ने कुरान को उतारा, शबे कदर में अल्लाह ने कुरान को उतारा, और उलमा ये भी कहते हैं कि रमजान की अहमियत इसलिए भी ज्यादा हो गई क्योंकि उसमें कुरान। तो अपने घरों में कुरान का, अच्छा एक बात बताओ, साल भर में तो आदमी एक कुरान नहीं पढ़ रहा है, साल भर में नहीं पढ़ रहा। अरे भाई रमजान में तो पढ़ ले, अगर रोजाना भी एक पारा पढ़ा तो एक कुरान तो होगा रमजान में। एक पारा तो पढ़ लो रोजाना, एक कुरान तो कर लो। और आखिरी बात ये भी, रोजा रखोगे शैतान बड़ी कोशिश करेगा रोजा खराब करने की। औरतों को काम नहीं होता है दोपहर में खाना बनाना, अरे बोलो नहीं होता है, तो शैतान क्या करता है 11 के बाद सारी औरतें फ्री, सुबह फजर के बाद सो गई, 10 के बाद में उड़ गई फ्री, और शाम तक के फ्री है। तो फिर क्या होता है, शैतान सारी पड़ोसनों को लाकर एक साथ मिला देता है। नहीं समझा, फिर चार पांच मिल गए तो दुनिया का सबसे बड़ा एक मरतबा झूठ का मुकाबला हुआ कि झूठ कौन बोल सकता है। तो शॉर्ट में कह रहा हूं कि झूठ का झूठा इनाम उसको मिला सबसे बड़ा इनाम। एक शख्स ने अलग अलग अंदाज में लोगों ने झूठ बोले, किसी को इनाम नहीं मिला, सबसे पहला नंबर झूठ का उसको मिला। एक शख्स आया और उसने कहा कि एक कमरे में एक घंटा तक चार औरतें खामोश थी। नहीं समझे, क्या बात है, एक कमरे में एक घंटा तक चार औरतें खामोश थी। जज ने कहा कि इसको इनाम दिया जाए, इससे बड़ा दुनिया में झूठ नहीं हो सकता। अरे बोलो, अब औरतें मिल जाती है, चुगली करती है, गीबत करती है, और फिर इससे रोजा रोजे का सवाब, अरे बोलो, कम हो जाता है। तो मैं औरतों से भी कहूंगा कि तरावी सुन्नत नवाफिल कुरान की तिलावत रोजे का एहतमाम अपने घरों में करें। और जवानों से मैं कहूंगा कि जो जवान रोजा नहीं रख पा रहे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कोई उनकी ऐसी मजबूरी बीमारी है कि वो रोजा नहीं रख सकते, मैं उनसे भी कहूंगा कि खुदा के वास्ते अगर रोजा नहीं रख पाए किसी मजबूरी की वजह से तो कम अज कम रमजान का एहतराम। खाना नहीं लोगों के सामने, पीना नहीं लोगों के सामने, और कुछ तो इतने बेशरम होते हैं कि रोजा भी नहीं और रोजेदार बीवी से पानी मांगते हैं। नहीं समझा, बेशर्मी की हद, खुद भी रोजा नहीं रखा और पानी मंगा रहा किससे, अरे बोलो रोजेदार से। ऐसा नहीं, रमजान का पूरा पूरा एहतराम करना। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ आपने आमीन कहना, आमीन कहते जाना, ए अल्लाह, क्योंकि भरोसा नहीं है इसलिए अब आमीन कहना, ए अल्लाह इस साल का पूरा रमजान हम सबको नसीब फरमा। आमीन, जोर से बोले यार, आमीन।
اے اللہ اس سال کا پورا رمضان ہم کو نصیب فرما، اے اللہ شب قدر بھی ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ رمضان کے روزوں کی توفیق بھی ہمیں نصیب فرما، اے اللہ تراوی کی توفیق بھی ہمیں نصیب فرما، آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.